अगर नॉक हुई ना तो अपना लोग बचाने की फेरी में या मारने की फेरी में चल जाता है। पहले मार, बोलना कभी पड़ता है, हमको नहीं बोलना पड़ेगा। केनी से तुमको मारेगा ना, हमको नहीं बोलना पड़ेगा, पता चल जाता है किधर से मारता है नहीं अरे मारता है। हम दूसरा को मार रहे थे, समझे, शॉटगन से उसका पीछा कर रहे थे। अरे उस अपना सिचुएशन प्लेन था। है, इस बार तो जीतना है। और चलिए मिलिट्री जाइएगा कि नोवो जाइएगा, जल्दी बताइए, और कहीं नहीं जाने वाला। इधर नोवो नोवो फ्रंट से आएंगे, 1 2 3 4 स्क्वाड। कभी नोवो में आदमी अपना खानदानी कंटेनर लेता। वही तो बोले, फ्रंट से आगे जीतता है, पीछे से आगे नहीं जीतता कभी भी नोवो में। आज मुझे हमको कल हम वर्ल्डिंग वाला से पूछे ना, तभी हमको डाउट लगा कि पबजी कुछ ना कुछ होने वाला है। करना सुमित भैया, आज नहीं फोन किए थे वर्ल्डिंग में तो नहीं बोला कि पबजी और टिकटॉक में ना स्लो चलता है नेट, बाकी सब में ठीक है रे। गन फाइट हो गया। आदमी हम भाग रहे, थोड़ा पीछे। गन नहीं है तो कर ही करेगा। गन नहीं, मैंने बोल दिए, बोल के जाने में ठीक रहता है थोड़ा। गन ना हो बिना बोले से तो दूर यार, कोटी देता है बाप। आ गए वो तो, इधर है। Watch out! है यार। अरे मार रे यार, शॉट करूंगा यार, रुको मार। सुमित भैया आप पहले फटाफट घुस गए। हम बोले यार होगा तेरा शॉट बनता। देखी हुआ हमारा बाजी में नहीं हो भाई, लूटा चलो अभी देखी। कोई बात नहीं, आगे बढ़ते। हेल्थ किट है, हेल्थ किट। ये नौ बोलिए बस, मेरे पास कुछ नहीं है। हेल्थ किट है तेरे पास? ना ये बैंडेज है। ना बैंडेज अभी हेल्थ किट के देवे कट देखो ना, रहता तो देने पे तो। अभी हेल्थ किट के को मिला ही नहीं होगा। मुझे हमको मिल गया शायद। हाँ मेरे से लीजिए। जल्दी बाबू रुक, अभी रुक थोड़ा, 1 मिनट रुक। हम यहाँ पर लूट रहे, मेरे पास मिनी 14 M16 है, जकरा हमारा जरूरत नहीं है कहो। आइए ना मेरे पे, हम नॉक किए हुए हैं। आ रहे, बस हो गया। चलो हमको भी दे दिया, रिवाइव हो गया होगा। आप हेल्थ किट के अंदर एगो को नॉक किए थे कहीं पे। हेल्थ किट गिरा ना। अरे यार सबको अच्छा खासा दिया ही तो। अब सुन किया हम यूज कर। अरे इधर आइए नीतीश, जल्दी आ। किधर तरफ है? सुमित आप हमको रिवाइव कीजिएगा। दो तरफ से चल रहा है, एगो नॉर्थ ईस्ट तरफ भी है, एगो पूरा पीछे है साउथ ईस्ट। आ गया, इधर आइए, इधर आइए ना। हमको टच बाबू बाबू एक और है। रुक जा। अरे यार नीतीश क्या कर रहा था? अरे उसको मारने लग गया, वो नॉक हो गया, नॉक हो गया वो। क्या हुआ?
कैसे तू लोग फंसा देती है? क्या गजमन वगैरह रे भाई हमारे पटना। वही तो लफड़ा हो गया। बाबू बच जाता, थोड़ा सा से हम ही से मिस्टेक हो गया। नहीं उसको खत्म करने में थोड़ा हुआ था, गोली लग गया था उसको। 7 2 का ही सेकंड बाकी था। ए बाबू हम इसी के लिए हम कवर देने के लिए उधर कर रहे थे। हमको करना चाहिए था रिवाइव, मिस्टेक हो गया। हम करते रहते ना तो वो हो जाता। हम सेफ में थे थोड़ा। Enemy spotted. For real this time. आदमी है। हाँ हाँ हाँ। हो गया। यही सुनते हम बैरल गिरा है। चला रहा था। भीतर से फीलिंग आ रहा है कि कोई ना कोई कैंप कर रहा होगा। सुमित यहाँ पे एक्सटेंडेड क्विक ड्रॉ है। वो क्रेट में बाहर वाला क्रेट में। Search for vehicles. Enemy spotted. For real this time. Let's go! Watch out! तेल का खोजिएगा, तेल खोजी करिए, तेल खोजी। Marked a vehicle. उनको गैस कैन मिला।
किधर है वो? गाड़ियों नहीं है। स्मोक वहाँ किया हुआ है, कौन किया? आदमी सब है। आप तो शॉट किस पे मारे थे अभी? ओके। Marked an enemy's death crate. ओह जल्दी जल्दी आ जाओ नितेश। Let's go! यहाँ पर होगा आदमी, वहाँ पर क्रेट था। यहाँ पर फर्स्ट एड है। I got supplies. चलिए घूमते हैं, जहाँ मिलेगा वहीं पे रोकेंगे। ये ड्रॉप के लोग बगले में। आ गए। इसमें M4 है। आइए। गाड़ी आया, जल्दी भाग जल्दी। बैठ बैठ बैठ, घर पे ले घर पे ले। बस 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 बस। अरे उसको पिक नहीं दीजिए। अरे 3 नंबर इधर है, जल्दी जल्दी। बहुत ब्लीडिंग हो रहा है। वाह कितने जल्दी जल्दी ब्लीडिंग हुई। कितना बार नॉक हो गए भाई आप ना। साला पिक ले रहा है मस्त। एगो इधर है, 215 में भी है एगो। फोर एक्स से ऊपर है किसी पे?
नहीं 4x। तो वो एक अच्छी Marked a location. सुमित पीछे से आ गया। हम इधर देख रहे हैं। किधर, आगे के पीछे? अभी जो फायरिंग किया ना इधर से। Watch out! आगे वाला कहाँ पर है? हमको आगे वाला का लोकेशन नहीं मालूम। अरे सब आगे में, तुम लोग लेफ्ट देखो, हम राइट में स्क्वाड देख रहे हैं। एक मिनट, पीछे वाला हमको एगो को शांत करने दीजिए पहले। खत्म हो गया पीछे वाला। इससे बड़ा तो 2-3 है। पीछे वाला डायरेक्ट किल आया मेरा में। कहाँ पर मारा? मार्क कर दो। पेड़ पे। Enemies ahead! ओ वहाँ सूता हुआ है। अरे नितेश, तनी तो सबर कर। अरे जल्दी अंदर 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 नितेश। अरे यार बंद था गेट। सुमित भैया 3v2 है, अकेला जा रहे पिक देने। जल्दी आ तो स्मोक हो, स्मोक कर दो नहीं तो ब्लडी पहले प्रेस कर। राइट में घूम रहा है, समझे? राइट फ्लैंक कर रहा है वो। जल्दी आप पीछे भागिएगा। इधर वाला नॉक है। Going in first, as usual. इधर वाला नॉक किया, एम्पर वाला को। यहाँ पर जो परेशान कर रहा था, मतलब वो फ्लैंक कर रहा था वो। इसको पे नहीं है, तगड़ा तो नहीं। ये लोग को जोन में आना है। ये डब्ल्यूएम वाला कब तो वो पक्का रिवाइव करने गया। एक कोई आराम से मैच देख रहे हो, जब तू फर्स्ट में ये गाछी वाला के नॉक करी ना पीछे, उधर 2 बंदा था। नहीं वो डायरेक्ट किल आया है मेरा में तो। अरे एक और है उधर, एक और था। क्या करिएगा जल्दी बताइए, जोन में चलिएगा। अरे ये आ रहा है कहाँ? या इस पेड़ पे। मार्क। Enemies ahead! उसका पीछे है वो। ऑल डेड। ये तो ऑल डेड हो गया। अब एगो बचा हुआ, ओम उठा ले हम।
उधरे हो नहीं इधर ये नहीं कोई इधर Watch घास में out! हो इधर घास में हो ये कोई गारंटी है। हाँ हाँ इधर से हम तुम जिधर तुम बोला अभी मारा ना वो कौन डायरेक्ट उधर 2 आदमी था। हो सकता है। साला आमो लेकिन नहीं मार पाया। जल्दी घुमाइएगा, घुमाइए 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 भगाइए। पूरा हेल्थ फुल है आपका। आप हेल्थ बूस्ट मारिएगा, ठीक है। हम बोलेंगे चेंज सीट, तब चेंज सीट करिए, चेंज सीट करिए फटाक से। चलना मार लिए एक तो कोई तो है। अरे इधर नहीं है सुमित, हम बोल रहे हैं ना आपको, इधर नहीं है। इधर हम उधर मारे, इधर आप कहाँ जा रहे हैं? हम उस तरफ मारे थे डायरेक्ट किल, इधर किसी को मार भी नहीं किए। अब आप बोल रहे तो होगा। जोन चलिए। लेफ्ट मतलब ये पिटवा देते। ये ड्रॉप के पास हो सकता है, नहीं है। जोने में घुस के बैठा हुआ मस्त कैंपर है साला। कति चला रहे आप? हटी हटी, हमको चलाने दीजिए। साला हमको मारेगा।